कविताएं तो मैं कई सालों से लिख रहा हूं, लेकिन आपकी ये ओपन माइक संस्कृति का मुझे कोई पूर्व अनुभव नहीं है, तो फिर भी जैसा भी है आप लोग स्वीकार कर लेंगे ऐसी अपेक्षा के साथ। तो सभी लोग प्रेम की बात कर रहे थे, सबके लिए प्रेम की अपनी अपनी परिभाषाएं होती हैं। मैं यदि प्रेम को अपने शब्दों में यदि अभिव्यक्त करूं तो उसके लिए 4 पंक्तियां हैं कि हृदय की भावनाओं का कहाँ अनुवाद होता है, हृदय की भावनाओं का कहाँ अनुवाद होता है, हृदय की भावनाओं का कहाँ अनुवाद होता है, परस्पर प्रेम हो दिल में तभी संवाद होता है, परस्पर प्रेम हो दिल में तभी संवाद होता है। नहीं कोई हृदय की बात होठों से कही जाती, नहीं कोई हृदय की बात होठों से कही जाती, जो समझे मौन की भाषा वही अनुराग होता है। तो बस आप उस मौन को समझते हुए जब प्रेम में होते हैं तो सब कुछ दुनिया हरी हरी होती है। और उसके बाद एक समय आता है जब आपकी सारी कल्पनाएं ऐसा लगता है कि किस दुनिया से थे और किसी ने अचानक स्वर्ग से धरती पे फेंक दिया। और जब ब्रेकअप वगैरह हो जाता है, आप प्रेम के बाद की जो दुनिया होती है उस पर आप क्या महसूस करते हैं, इसी विषय पर मैं एक कविता सुना रहा हूँ। कुछ दिन पहले लिखा था। राह में छोड़ कर तुम चले तो गए, मैं अभी भी उसी मोड़ पर हूँ प्रिय। राह में छोड़ कर तुम चले तो गए, मैं अभी भी उसी मोड़ पर हूँ प्रिय। उसके बाद अगला अंतरा है। कल्पनाओं से निर्मित वे सारे महल, कल्पनाओं से निर्मित वे सारे महल, एक क्षण में सभी के सभी ढह गए, पूरे हो ना सके साथ देखे गए, मन की कुंठाएं बनवे सपन रह गए, मन की कुंठाएं बनवे सपन रह गए। नींद का स्वप्न भी सत्य उस दौर था, नींद का स्वप्न भी सत्य उस दौर था, सत्य भी झूठ अब भासता है प्रिय, सत्य भी झूठ अब भासता है प्रिय। एक अगली पंक्ति है कि आप कितना भी प्रयास करें, हम बहुत विचार करते हैं, बहुत सारे ऐसे उपाय करते हैं, लेकिन या तो हम भविष्य की कल्पनाओं में जीते हैं या अतीत के खंडहर में, तो उसी में ये जो हमारा वर्तमान है वो निकल जाता है। तो एक अगला अंतरा है। हो गए अश्रुप्लावित ये दोनों नयन, अश्रुप्लावित यानी अश्रु से पूरित, आंसुओं से भरे हुए। हो गए अश्रुप्लावित ये दोनों नयन, प्यास लेकिन अधर की मिटी ना कभी, तेरे हिस्से में मधुमास का आगमन, मेरे हिस्से में आया न सावन कभी। हो गए अश्रुपूरित ये दोनों नयन, प्यास फिर भी अधर की मिटी ना कभी, तेरे हिस्से में मधुमास का आगमन, मेरे हिस्से में आया न सावन कभी। प्रेम पावस प्रतीक्षा में
चातक हृदय, स्वाति की बूंद सी लाल सामन लिए, स्वाति की बूंद सी लाल सामन लिए, राह में छोड़ कर तुम चले तो गए, मैं अभी भी उसी मोड़ पर हूँ प्रिय। और कभी कभी जब आप इन परिस्थितियों में होते हैं, मनस्थिति कुछ ऐसी होती है कि आप किसी अलग ही दुनिया में, अलग चिंतन में खोए रहते हैं और आपको कोई आवाज़ लगाता है और आप सुन नहीं पाते। और ऐसे में कुछ दोस्त लोग अलग अलग प्रतिक्रिया देते हैं। तो मैंने एक शेर लिखा था कि तुम्हें लगता है कि अभिमानी हूँ मैं, तुम्हें लगता है कि अभिमानी हूँ मैं, मुझे कुछ सुनाई नहीं देता। सच ये है कि तुम्हें मेरे अंदर का शोर दिखाई नहीं देता। तो आपके अंदर जब शोर होता है तो उसी शोर से, इसी संदर्भ में एक अगला भाव है। शोर में मन के वे अनसुने रह गए, शोर में मन के वे अनसुने रह गए, अनगिनत प्रेम प्रस्ताव आते रहे, मृत हुई भावना तेरे आघात से, एक छल का सभी दंड पाते रहे। शोर में मन के वे अनसुने रह गए, अनगिनत प्रेम प्रस्ताव आते रहे, मृत हुई भावना एक आघात से, तेरे छल का सभी दंड पाते रहे। प्रीति की याचनाएं तिरस्कृत रही, प्रीति की याचनाएं तिरस्कृत रही, फिर किसी को गले ना लगाया प्रिय, फिर किसी को गले ना लगाया प्रिय। ये कसक उम्र भर को बनी संगिनी, एक कसक जो रह जाती है उम्र भर के लिए, ये कसक उम्र भर को बनी संगिनी, तुमको चाहा मगर हम नहीं पा सके, प्राण में तुम यथा राग में रागिनी, गीत में मुक्त स्वर से नहीं गा सके, गीत में मुक्त स्वर से नहीं गा सके, ना कही जा सकी ना सही जा सकी, ना सही जा सकी ना कही जा सकी, ओ वाचित हृदय की व्यथाएं प्रिय, राह में छोड़ कर तुम चले तो गए, मैं अभी भी उसी मोड़ पर हूँ प्रिय। और मनीष भैया से निवेदन है कि एक और आखिरी है अंतरा। आप उस अतीत को बहुत बार भूलने का प्रयास करते हैं, बहुत सारे प्रयोग करते हैं पर सफल नहीं होते। तो किसी ने पूछा कि तुम्हें तो भूल जाना चाहिए था अभी तक। बिल्कुल स्वागत है। तो उस उत्तर में हमने कहा कि भूलने में तुम्हें कैसे होते सफल, भूलने में तुम्हें कैसे होते सफल, शून्य में भी तुम सुनाई दिए, शून्य में भी तुम सुनाई दिए, हर किसी में तुम्हें खोजते थे नयन, हर किसी में तुम्हें खोजते थे नयन, भीड़ में भी तुम दिखाई दिए, तुम प्रणय के सुखों में ही खोई रही, मैं दिखाता किसे वेदनाएं प्रिय, राह में छोड़ कर तुम चले तो गए,
मैं अभी भी उसी मोड़ पर हूँ प्रिय,